रेगिस्तान में एक सूखा हुआ तालाब पड़ा था। उसमें कुछ मछलियां आखिरी सांसों में तड़प रही थीं। छोटा तोता उन्हें देखकर रो पड़ा। बड़े तोते से बोल, अगर पानी नहीं मिला तो ये मर जाएंगी। बड़ा तोता बोला, रोने से नहीं, कोशिश से जान बचती है। दोनों दूर खड़े एक पानी के टैंकर तक उड़कर गए। मेहनत से टैंकर में पानी भरा और उसे तालाब तक ले आए। धीरे धीरे तालाब पानी से भर गया। अचानक मछलियां हिलने लगीं, फिर खुशी से तैरने लगीं। फिर भी किसी ने तोते के लिए लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।